हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू ट्रेंडी टॉक। आज मैं बात करने वाला हूँ एक प्रोडक्ट की जो मैंने अभी ख़रीदा है। क्या है वो प्रोडक्ट और क्यों ख़रीदा है, दैट इज़ द टॉपिक। ये एक ह्यूमिडिफायर है और वार्म मिस्ट ह्यूमिडिफायर है ये। ये क्या करता है, ये पूरे रूम को, बेसिकली बेडरूम को ह्यूमिडिटी से थोड़ा लेवल इंक्रीज़ कर देता है। और उससे क्या फ़ायदा होता है कि इट इज़ सेड दैट कि इट हेल्प इन रिलीविंग द कंजेशन इन द थ्रोट एंड अल्टीमेटली कफ। बिकॉज जो स्टीम है वो एनीवेज वी ऑल नो कि हाउ बेनिफिशियल इट इज़ फॉर इन केस ऑफ कफ एंड कोल्ड। दैट इज़ द रीज़न मैंने वार्म मिस्ट ह्यूमिडिफायर खरीदा है। देर एक और टाइप आती है जो कूल मिस्ट है। तो देन बट आई थॉट बिकॉज we all heard and we all have did experiment and we all have experience with the steam, so that is the reason मैंने ये warm mist humidifier लिया। ये विक्स की ब्रांडिंग के साथ आ रहा है, बट ये रिकमेंडेड बाय विक्स है, तो दैट्स मीन कि ये विक्स का प्रोडक्ट नहीं है। विक्स एक ट्रस्टेड ब्रांड है और विक्स को हम विक्स वेपोरब के टाइम से आई थिंक कि फ्रॉम वेरी लॉन्ग टाइम, या हम ऐसे कह सकते हैं कि सदियों से इसको यूज़ कर रहे हैं। हर फैमिली में एवरी वन इज़ अवेयर ऑफ विक्स वेपोरब एंड इट्स इम्पॉर्टेंस। ये जो पैकेजिंग है, पैकेजिंग इज़ क्वाइट प्रॉमिसिंग, नया प्रोडक्ट है और लेट्स सी हाउ एक्चुअली इट इज़। इसको ओपन करते हैं, देखते हैं कि इसकी जो बिल्ड क्वालिटी है, इट लुक्स लाइक से प्लास्टिक। तो प्लास्टिक की बिल्ड क्वालिटी कैसी है, और मैं इसको पूरा डिसमेंटल करूँगा, असेंबल करूँगा, देन विल सी हाउ इजी इट इज़। जो क्या होता है ना कि इफ़ इट इज़ समथिंग कॉम्प्लेक्स तो वैसे भी यूज़ नहीं होती घर में चीज़, राइट। उसी चीज़ को यूज़ करते हैं जो ईजी टू यूज़ होती है। साथ में इन्होंने ये विक्स वेपो पैड्स दिए हैं, ओके। एंड ये एक मैनुअल है। मैनुअल, लेट्स सी मैनुअल के अंदर इट्स टॉक्स अबाउट कि इसके पार्ट कौन कौन से हैं और इसको कैसे क्लीन करना है और कैसे इसको यूज़ करना है। और ये वो कंपनी है जिसका ये एक्चुअली प्रोडक्ट है। ये है तो स्विट्ज़रलैंड की कंपनी, बट ये मेड इन चाइना प्रोडक्ट है। अनलेस एंड अनटिल इसकी प्लास्टिक क्वालिटी ठीक है तो दैट इज़ ओके, बिकॉज ब्रांडिंग विक्स की है और कंपनी स्विट्ज़रलैंड की है, तो एटलीस्ट सोच सकते हैं कि हाँ ठीक ही होगा। तो लेट्स सी, इसको निकालते हैं बाहर। एक चीज़ और, मैं इस वीडियो को तभी पोस्ट करूँगा जब मुझे इससे कुछ आई फील दैट इट इज़ गुड, अदरवाइज आई एम नॉट गोइंग टू पोस्ट दिस वीडियो। ये इसकी बॉक्स पे इन्होंने डिस्प्ले हाउ इट गोइंग्स टू वर्क, दैट ये जो वाटर टैंक है, जो ट्रांसपेरेंट वाटर टैंक है दिस वन, इसमें हमें पानी डालना है और फ्रॉम दैट समवेयर फ्रॉम इट जो स्टीम इट विल कम आउट। Let's remove its poly bag, then we will see how actually it is। ये प्रोडक्ट है, दिखने में तो इट्स क्वाइट प्रॉमिसिंग और टच एंड फील भी प्लास्टिक बिल्ड, इट्स क्वाइट ओके, गुड, ठीक है, अच्छी है। और दिस इज़ द वाटर कंटेनर। लाइट वेट है, इट्स नॉट सो हैवी, क्योंकि प्लास्टिक बॉडी है तो डेफिनेटली इट्स नॉट हैवी। एंड दिस इज द प्लेस जहाँ से स्टीम विल कम आउट, द वेपर्स विल कम आउट, इंस्टेड ऑफ आई से स्टीम, इट्स द वेपर्स विच विल कम आउट, okay। And I will now going to dismantle this complete product and see। ये नॉब है, दो इसके ऑप्शंस हैं, लो और हाई। और ये दिस इज़ द प्लेस जहाँ पे विक्स वेपोपैड वी कैन कीप, ओके। सो दैट्स गुड। और लेट्स सी अभी इसको, आई हैव जस्ट टेकन आउट दिस कंटेनर। ये जो इसको मैंने अपसाइड डाउन किया है, एक्चुअली ये दिस इज़ द प्लेस, ये कैप है, यहाँ से इसके अंदर वी नीड टू फिल द वाटर, ओके। So let's open it and see how it works. It's quite easy, okay। So that cap is also looks good।
वेल दिस स्लाइडर बटन से क्या होगा कि जो साथ में जहाँ से फिलामेंट है दैट एक्चुअली जनरेट द स्टीम इन द कंप्लीट टावर ऑफ फिलामेंट, जहाँ से स्टीम निकलेगी इस टावर से, ये भी बाहर आ जाता है। और ये जो प्लास्टिक ट्रे है, वाटर ट्रे, सो जिसके ऊपर ये पूरी असेंबली है, द फिलामेंट टावर एंड द वाटर कंटेनर। वेल क्वालिटी इज़ गुड, लुक्स प्रॉमिसिंग टू मी। चलो इसको हम दोबारा से इसमें रख देते हैं। लेट्स कीप इट बैक। वेल इस प्रोडक्ट को जैसे मैंने बोला था कि मैं तभी इसको रिव्यू इसका पोस्ट करूँगा जब मैं एक बार इसको यूज़ कर लूँगा। तो मैंने इसको एक रात यूज़ किया और आई रियली फील कंफर्टेबल नाउ। तो चलो इसके अंदर अब मैं नेक्स्ट इसका स्टेप दिखाता हूँ आपको। इसके अंदर पानी भरते हैं और ठंडा पानी भरना है। तो जैसे मैं बोल रहा था कि एक रात यूज़ किया और काफ़ी मुझे इससे आई फील वेरी रिलीफ। और मेरा बेटा है वो भी आराम से सोया और मॉर्निंग में उसका थ्रॉट कंजेस्टेड नहीं था और उसको भी कफ की प्रॉब्लम नहीं थी। तो ही ऑल्सो फील लाइक आई एज ए पेरेंट मुझे बड़ी सेटिस्फेक्शन मिलेगी, चलो कुछ तो चीज़ ऐसी ली मैंने जो कुछ काम आ रही है। नॉर्मली क्या होता है कि हम चीज़ लेते हैं और वो उसका कोई फ़ायदा नहीं होता, तो दैट इज़ समथिंग यूज़फुल। कभी केवल मैं इसको हाफ भरूँगा और आई विल सी कि हाउ इट वर्क्स, आई विल शो यू हाउ इट वर्क्स। और ये वॉइस ओवर मैंने एक रात यूज़ करने के बाद किया है इसका। तो लेट्स लाइक क्लोज दिस कंटेनर एंड आई एम पुटिंग इट बैक। तो अभी हम चेक करेंगे इसका नॉइस लेवल की कितनी ये नॉइस जनरेट करता है, क्योंकि वो भी इंपॉर्टेंट फैक्टर है। अगर ज़्यादा स्टीम जनरेट करते वक्त अगर ज़्यादा आवाज़ आएगी तो अगेन यू स्लीपिंग, यू कैन नॉट स्लीप प्रॉपरली, तो दैट ऑल्सो विल सी। Now after putting it, you see the bubbles because the water is flowing towards the filament tower. अभी ये सेटल है और अभी हम इसको प्लग इन करेंगे। प्लग इन करने से पहले मेक श्योर करेंगे कि ये ऑफ हो। और इसका जो प्लग मेरे को दिया है उन्होंने यूके प्लग है, बट आई एम यूजिंग इट विद अ कन्वर्टर, बट दैट इज़ फाइन। इंडिया में भी इंडिया प्लग मिलेगा या कन्वर्टर्स यूज़ कर सकते हैं। ये जो ब्लू कैप अभी आपने देखी, वो इसेंशियल ऑयल आप उसमें डाल सकते हो जस्ट फॉर फ्रेगनेंस, बट दैट इज़ फाइन। अभी मैंने इसको स्टार्ट किया है, ये अब चलेगा। और अभी आप विल ट्राई टू कैच द वेपर्स ऑल्सो ऑन द कैमरा इफ पॉसिबल, अदरवाइज आप यू कैन हियर द वॉइस कि ये कितनी आवाज़ ये एक्चुअली करता है, दैट इज़ इंपॉर्टेंट। अदरवाइज तेज़ आवाज़ होगी, ज़्यादा आवाज़ होगी तो हम सो नहीं पाएंगे प्रॉपरली। तो बट लेट्स सी, ज़्यादा वॉइस नहीं है क्योंकि मैंने एक रात इसको यूज़ किया है, सो आई नो अबाउट इट, बट you can also hear it from now. तो ये वॉइस इज़ ओके, दैट्स फाइन। और जो क्वालिटी ऑफ वेपर्स है दैट इज़ ऑल्सो गुड। तो प्रोडक्ट ऑल इन ऑल ठीक है, अच्छा प्रोडक्ट है। आप इसको यू कैन यूज़ इट, यू कैन बाय इट, एंड बेस्ट विशेज़। अपना ख्याल रखिए, और इफ़ यू लाइक द वीडियो देन प्लीज़ डू सब्सक्राइब द चैनल, एंड मोस्ट इम्पॉर्टेंट, take care of you and your family. Whatever good to them, try to do it for them, and best wishes again.